ये मैंने 22 इंच के पॉट में बरबटी लगाई है। बरबटी एक पॉट में मैंने देखिए 4 पौधे लगाए हैं। लगभग 1 से 1.5 महीना लगता है सीड से यहाँ तक आने में। और इसके फल देखिए इस तरीके से आज मैं हार्वेस्ट कर रहा हूँ। ये देखिए सभी पौधों में इस तरीके से फल इसके लगे हैं। ये भी इनके फल लगे हुए हैं और भी इनके ये छोटे छोटे पतले पतले फल लग रहे हैं। अगर ये चीज़ आप भी जानना चाहते हैं कि 22 इंच के पॉट में अपने गार्डन में, किचन गार्डन में कैसे बरबटी को लगाएं, तो कृपया कमेंट में लिखें।